बहुत अच्छा डेड शॉट मिला है हमें। ले आओ अली भाई, चल भाग के जाओ अली भाई, भाग के। आप चले जाओ, आप चले जाओ खुद ही। हमारा चुकनाइजर अभी छोटा है और इसने अभी शूज भी नहीं डाले हुए। चलो जी नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पर बैठी है फाख्ता। डेड शॉट आई जी माशाल्लाह। इधर बाहर ले आओ। कहाँ लगी? इसके पोटे पे? हाँ, ऐसे बैठी हुई थी। शाबाश, ओके जी, रिबा हो गई। तकबीर पढ़ ली है लाले ने। ओके, अल्लाह हाफिज़। जैसा कि आप देख रहे हैं कि अच्छा काम कर रहा है, तो देखते हैं इसमें से कौन सा नीचे आता है पीस। आपको दिखाते चले कि क्या कर रहा है। ये देखिए उड़ गई।